दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है पूर्वी ब्यूटी एंड फैशन में। प्रेगनेंसी के दौरान शरीर में कई तरह के बदलाव होते हैं। इस समय इम्यून सिस्टम बहुत ही कमजोर हो जाता है। प्रेगनेंसी में महिलाओं में आसानी से इन्फेक्शन फैलने का खतरा रहता है। मौसम बदलते ही खांसी जुकाम होना आम बात है, पर प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए दिक्कत और भी बढ़ जाती है, क्योंकि वो इस समय कोई भी दवा लेने से परहेज करती है। अगर बच्चे की सेहत को लेकर चिंतित है तो आप डॉक्टर से परामर्श कर दवा ले सकती है, पर खुद से कोई दवा लेना इस समय हानिकारक हो सकता है। बेहतर होगा प्रेगनेंसी में होने वाले सर्दी जुकाम से बचने के लिए आप आसान घरेलू नुस्खे ही अपनाएं। तो आइए जानते हैं ऐसे ही कुछ घरेलू नुस्खे। गर्म पानी, सूप या चाय। गले को गर्म पानी से आराम मिलता है। तुलसी, शहद और अदरक की चाय इस समय बहुत असर करती है। इससे आपके गले को आराम तो मिलेगा ही, साथ ही आपकी थकान भी कम होगी। भाप लेना। सर्दी जुकाम का सबसे अच्छा उपाय है भाप लेना। पैन में गर्म पानी ले और कुछ दूरी पर अपना मुंह रख कर कपड़े से ढक ले। इससे बंद नाक खुल जाएगी और आपको सिर दर्द से भी आराम मिलेगा। यूकेलिप्टस तेल। सर्दी जुकाम से नाक बंद हो जाती है, जिससे घुटन सी महसूस होती है। सोने से पहले अपने तकिए पर यूकेलिप्टस तेल की कुछ बूंदें छिड़क ले और उसे सूंघे। इस तेल को सूंघने से नींद भी अच्छी आती है। शरीर को गर्म रखे। अगर मौसम ठंडा है तो खुद को ढक कर रखे। प्रेगनेंसी के समय सर्दी खांसी से अक्सर ही बुखार हो जाता है। बुखार में ज्यादातर लोगों को ठंड लगती है। आप अपने शरीर को जितना गर्म रखेंगी आपको उतना ही आराम मिलेगा। प्रेगनेंसी में संतुलित आहार। अपने शरीर को संक्रमण से दूर रखने के लिए खान पान पर विशेष ध्यान दें। कफ बनाने वाली चीजें ना खाएं। इस समय ना तो बहुत ठंडा खाएं और न ही बहुत गर्म। सूप और हरी पत्तीदार सब्जियों का इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा करें। तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए पूर्वी ब्यूटी एंड फैशन।